मिस्टर प्रभु जी, आपका कॉल आ रहा है। प्लीज आप अपना कॉल जल्द से जल्द उठा लीजिए, वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस्टर प्रभु, आपसे किसी को बहुत ही जरूरी बात करना है, इसीलिए आपको कॉल कर रहे हैं। प्लीज अपना थोड़ा सा वक्त निकालकर कॉल उठा लीजिए, वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस्टर प्रभु जी, आपको कोई दिल से याद कर रहे हैं। प्लीज अपना थोड़ा सा टाइम निकाल कर कॉल उठा लीजिए, वरना आपका कॉल कट जाएगा।